देखिए उद्देश्य सिर्फ एक ही है यूनिटी इन डायवर्सिटी भले मजहब अलग हो लेकिन इंसानियत एक होना चाहिए यही पैगाम यही मंशा के साथ ये प्रोग्राम को सजाया गया है एक्टिव उद्देश्य हमें जो है तो धर्म हजार होते पर किंतु उत्सव एक ही आ सवार उत्सव से हीजय आज के ईद मिलन उत्सव दो हज़ार पचिश साल उद्योग नेत बड़ो अनुष्ठान सजिए अनेक लोग प्रचुर खेटे আমাদের বড়ো ভাই মাননীয় শ্রী তরুণ চৌধুরী সাহেব থেকে শুরু করে আমাদের চেয়ারম্যান জনাব একরামুল বারি সাহেব আমাদের সিনিয়র অ্যাডভোকেট আনন্দ সাহ সাহেব আমাদের সিনিয়র অ্যাডভোকেট অমিত গুপ্তা সাহেব এবং অন্যান্যরা আইনজীবী হাইকোর্ট থেকে শুরু করে বিভিন্ন জেলা কোর্ট থেকে সবাই এই অনুষ্ঠানে এসছেন সবাই মজা নিচ্ছেন সাক্ষাৎ হচ্ছে খাওয়া দাওয়া চলছে এটাই হচ্ছে আমাদের আসল পরিচয় যে হামলোক সব মিলকার इंसानियत के लिए खड़ा हो इंसानियत का पैगाम भेजे और इंसानियत को बचाने के लिए ना कि सिर्फ कलकत्ता में या बंगाल में बल्कि पूरे मुल्क में पूरे देश में ये पैगाम जाए कि वकीलों के संस्था में एक ऐसी यूनिटी है एक ऐसी इकाई है जो कहीं ना कहीं जब कोई खड़ा नहीं होता है तो वकील खड़ा होकर एक ज़रूरतमंद को अपना सहारा देता है और उसे उस उसको रिलीफ पहुंचाने की कोशिश करता है यही पैगाम पहुंचाना चाहते हैं देखिए आज यहाँ बहुत हजरत आए थे पॉलिटिकल नॉन पॉलिटिकल क्योंकि ये अपॉलिटिकल प्रोग्राम है तो यहाँ सब लोग आए थे नाम अगर मैं लेना शुरू करूँ तो वक्त बहुत लग जाएगा मैं तमाम मेहमानों का शुक्रगुजार हूँ कि वो आए और उन्होंने अपना कीमती वक्त दिया ऑनरेबल जस्टिस से लेकर वकफ़ बोर्ड के चेयरमैन से लेकर बार काउंसिल के चेयरमैन से लेकर तृणमूल कांग्रेस के प्रेसिडेंट से लेकर भारतीय जनता पार्टी रिलेटेड बार सेक्रेटरी से लेकर और जितने भी लोग हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के वो रंग रूप में रंगे हो वो एक अलग पैगाम लेकर आए हैं কি ইনসানিয়ত বরকরার কলকাত্তা হাইকোর্ট ইয়ে ইনসানিয়ত কাজ প্যাগাম পৌঁছানো চাহাতা হ্যাঁ আর পেগামকে জড়িয়েছে লোককে দিলোমে এক মোহব্বত ইত্যহাদ আপনাপন একটা ভালোবাসা উৎপন্ন করতে চাইছে এটাই হচ্ছে আমাদের মেন উদ্দেশ্য বলো কিছু নেই অনেক কিছু ভুলে ফেলেছি দিদি একটাই কথা আমরা চেষ্টা করবো এরকম উৎসব প্রত্যেক বছর হয় আমরা সবাই মিলেমিশে থাকি আমরা সবাই সবার দরকারে যদি দাঁড় হতে পারি এটাই হচ্ছে মানবিকতা এটাই হচ্ছে উৎসব আজ আজকে আমাদের এইখানে ঈদ মিলান উৎসব আমরা দু আজকে প্রথম হাইকোর্ট ক্লাব ক্লাবে হয়েছে এটা আমরা এটা এই মানে একটু ইন শর্টে আমি বলতে পারবো যে এটা হাইকোর্টে ইতিহাস মানে হিস্ট্রি হয়ে গেছে মানে প্রথম ফার্স্ট টাইম এটা হচ্ছে আমাদের হাইকোর্ট সিফ মুসলিমই নেই बंगाली नॉन मुस्लिम भी हैं जो कि हम लोग साथ में जिस तरह से कोर्ट में मैटर करते हैं उसी तरह से आज हम लोग यहाँ पे ईद मिलन सब मना रहे हैं जिसमें हम इंडिया का जो कल्चर है यूनिटी एंड डाइवर्सिटी उसको हम लोग यहाँ पे बहुत अच्छे से देख पा रहे हैं टूट जाती है लेकिन जब सब इकट्ठा होते हैं तो नहीं टूट सकते लेकिन उसमें थोड़ा सा तरमीम यह है कि यहाँ पर अकेला कोई वकील को भी तोड़ नहीं पाएगा अकेला वकील सौ सौ के ऊपर भारी है और जब हम लोग यहाँ पर इतने सारे वकील हैं तो हम लोग यहाँ पर पानी का और हवा का सबका रुख बदलना जानते हैं आंधियों को कह दो अपनी औकात में रहे हम वो नहीं जो शाखों से बिछड़ जाते हैं जिंदाबाद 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 আমি এক কথা বলি ঈদ উৎসব পালন করছে হাইকোর্ট এর আনন্দের ব্যাপার সবাইকে শুভেচ্ছা সালাম জানাই অনেকে ধারণা আইনজীবীরা শুধুমাত্র নিজের ব্যবসা ব্যস্ত থাকেন তার যে জীবন আছে এটা তার প্রমাণ সবাই বাড়িতে করেছেন নেতারা এসছেন মন্ত্রী এসছেন জজ সাহেব এসছেন এবং তরুণ তো আছেই সবাই মিলে করার চেষ্টা করছেন এখানে খুব অমিত গুপ্তি তাই ধন্যবাদ জানাই